टूथलेस एल्फा फॉल ड्रैगन, पर फिर भी उसने सब कुछ छोड़ के हिडन वर्ल्ड को चूज क्यों किया? बिकॉज द ट्रूथ इज दुनिया ह्यूमंस के लिए सेफ है पर ड्रैगन्स के लिए बिल्कुल नहीं, क्योंकि ग्रिमिल जैसे लोग ये प्रूव कर चुके थे कि जब तक ड्रैगन्स इंसानों के साथ रहेंगे तब तक उनका शिकार होता रहेगा। टूथलेस ने लाइट फ्यूरी के साथ प्यार किया और समझा कि अगर उनके स्पीसीज को सरवाइव करना है तो उन्हें छुपना पड़ेगा। इसीलिए उसने हिकअप, लीडरशिप और पूरे वर्ल्ड को छोड़ दिया, सिर्फ एक उम्मीद के लिए कि ड्रैगन्स कभी फिर से सेफ हो सके। और टूथलेस ने कभी भी हिडन वर्ल्ड को चूज किया तक नहीं था। टूथलेस ने बस अपने लोगों और अपने परिवार के फ्यूचर को चुना।